हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल और आप देख रहे हैं मेरा चैनल लाइव विद माय आइज। तो फ्रेंड्स, आज जिस टॉपिक पे मैं आप लोगों से बात करने जा रही हूँ वो है हमारे बेबी से रिलेटेड कि हमारे बेबीज़ में जो है कफ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। ये सर्दी हो या गर्मियों हो, गर्मियों में भी कुछ बेबीज़ को हो जाती है ये प्रॉब्लम। तो इसको हम घर पे ही कुछ घरेलू नुस्खों के द्वारा कैसे उनको इस प्रॉब्लम से रिलीफ दिला सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमें करना क्या है, हमें क्या करना है, अगर हमारे बेबी के बहुत ज़्यादा कफ हो रहा है तो हमें क्या करना है, जायफल, जी हाँ, जायफल जो आता है वो आपको पता ही होगा। उसे क्या करना है, आपको उसे हल्का सा गुनगुना पानी लेना है और उसको ऐसे करके रब करना है, घिस लेना है। जब वो हल्का सा पेस्ट हो जाए तो अपनी अकॉर्डिंग टू बेबी की एज, उसके अकॉर्डिंग आपको बेबी को उसे हल्का सा चटा देना है। अगर आपका बेबी बहुत ज़्यादा छोटा है तो आपको बहुत हल्का सा उसको चटाना है। इससे बेबी को क्या होगा, बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा फ्रेंड्स। बहुत जल्दी आप इसका असर देखेंगे कि बेबी को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिला है। अगर आपके बेबी को ये चीज़ सूट नहीं करती है फ्रेंड्स, ये उसके लिए है कि जिनके बेबीज़ को ये चीज़ सूट करती है। अगर नहीं करती तो आपको सेकंड टिप्स भी मैं देना चाहती हूँ। आपको क्या करना है, अजवाइन लेनी है। जी हाँ, अजवाइन को आपको तवे पे रोस्ट कर लेना है, थोड़ा सा करना है, ज़्यादा नहीं करना है। उसके बाद आपको एक कॉटन की पोटली लेनी है, उसके अंदर उस अजवाइन को बांध लेना है। वो बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए फ्रेंड्स, इस चीज़ का आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना होगा कि वो बहुत ज़्यादा गर्म ना हो। देन बेबी के यहाँ पे आपको अच्छे से ऐसे ऐसे प्रेस करनी है और देखना आप बेबी को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा इस चीज़ से। इस चीज़ से बेबी को बहुत अच्छे से रिलीफ मिलेगा और इससे कोई बेबी को नुकसान भी नहीं होगा। अगर आपको इस थर्ड टिप भी मैं बताने जा रही हूँ, आप ये भी यूज़ कर सकते हैं फ्रेंड्स। आपको क्या करना है, लहसुन की कुछ कलियाँ लेनी है और उनको जो सरसों का तेल होता है उसके अंदर आपको पका लेना है। जी हाँ, उसको अच्छे से पकाना है। इस तेल को आप बना के स्टोर भी कर सकते हैं। आप इसकी डेली बेबी को अगर मालिश करेंगे तो बेबी इसको कभी ठंड लगेगी नहीं। तो मैंने जो पर्सनली यूज़ किया था, मैंने यही थर्ड स्टेप यूज़ किया था। मैं अपने बेबी को जो ये लहसुन वाला तेल है, ये मैं अपने बेबी को अच्छे से इससे मसाज करती थी। इससे बेबी के इसको अच्छे से उसके चेस्ट पे आपको मलना है, बहुत अच्छे से इसकी मालिश करनी है। एंड बेबी के जो पैर होते हैं उनके तलवों पे इसकी मसाज देनी है अच्छे से। इससे क्या होता है, इससे बेबी की जो ये प्रॉब्लम होती है ये भी ठीक हो जाती है। और दूसरा, सर्दियों के मौसम में बेबी को जो है ठंड नहीं लगती है। तो फ्रेंड्स, ये तो थे कुछ टिप्स जो मैंने आपको 3 दिए हैं। और चौथा ये है कि जो कुछ मदर्स क्या होती हैं, बेबी को सर्दी होती है तो वैसलीन, आई एम सॉरी, क्या करती हैं, विक्स लगा देती हैं। विक्स नहीं लगानी है आपको, विक्स लगानी है लेकिन मार्केट में जो बेबी की स्पेशली विक्स आई हुई है, आपको बेबी विक्स ही यूज़ करनी है। उसके अंदर जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो हमारी बेबी की स्किन को जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं पहुंचाते। उसमें बहुत ही नेचुरल चीज़ें हैं, जैसे एलोवेरा और कपूर, ये चीज़ें उसके अंदर हैं। तो ये जो है बेबी को कोई भी हार्म नहीं पहुंचाती हैं। लेकिन इसकी भी कुछ ट्रिक्स होती हैं जो कि अब मैं आपको बताती हूँ। आप उसी ट्रिक से लगाएंगे तो बेबी को बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। आपको क्या करना है, आपके बेबी की चेस्ट पे अच्छे से लगाना है विक्स को, तो यहाँ लगाना है। देन आपको कमर में जो रीढ़ की हड्डी होती है, सिर्फ उसी के ऊपर लेयर ऐसे करके उसको रब करना है, ठीक है। एंड देन बेबी के जो पैर होते हैं उनके तलवों में अच्छे से लगा देना है। देन बेबी को आपको क्या करना है, ढकना है, कवर करके रखना है, उसको उघाड़ना नहीं है। अगर आप ऐसा करते हैं तो बेबी को और ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है। उसको अच्छे से कवर करें और आप देखिए जो विक्स होता है इसका आप रिजल्ट तुरंत आपको मिलेगा। इसमें आपको वेट करने की ज़रूरत नहीं है। इसके रिजल्ट मैंने खुद देखे हैं अपने बेटी के लिए। ये बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है, बहुत जल्दी असर करती है ये। लेकिन आपको क्या करना है, आपको बेबी को ढक के ही रखना है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। थैंक यू सो मच फ्रेंड्स।